अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं इरफान और आप देख रहे हैं HVAC सॉल्यूशन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैरियर के डक्टेबल यूनिट के बारे में। इस एसी में बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। किस चीज़ का साउंड है ये अभी हम चेक करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और लाइक और शेयर भी करें। तो दोस्तों, ये हमारी शॉप है मेकअप फॉरएवर नाम से। तो इसमें एसी लगा हुआ है कैरियर का। यहाँ से हमें कंप्लेन आई है कि एसी जो है बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। ये आप देख सकते हैं कैरियर का एसी है। कैरियर का डक्टेबल यूनिट है, बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। आपको अभी साउंड की आवाज़ भी आ रही होगी। बहुत ज़्यादा साउंड है। किस चीज़ का साउंड है ये भी हम ऊपर जाके देखते हैं। मोटर का साउंड है, ब्लोअर का है, या किसी चीज़ से टकरा रहा है। किस चीज़ का साउंड है ये भी हम चेक करते हैं, तो फिर मैं आपको बताता हूँ क्या। तो ये आ गई जी, हमारी मोटर आ गई। अभी यूनिट नीचे से पावर ऑफ है। आपने जब कभी भी काम करना हो मोटर में या किसी भी एसी में तो पावर ऑफ करके काम किया करें, सेफ्टी का ख्याल रखा करें। अच्छा, ये हमारी मोटर आ गई। इसको सबसे पहले आपने हाथ से घुमा के ब्लोअर को देखना है कहीं जाम तो नहीं है, कहीं फंसा हुआ तो नहीं है, या बॉडी के साथ टच तो नहीं हो रहा। अगर वो बॉडी के साथ टच नहीं हो रहा और आपकी मोटर बिल्कुल स्मूथली चल रही है, यानी उसमें बेरिंग का कोई इशू नहीं है, तो इसका मतलब इसमें कोई और मसला है। तो मसला ये है, वो मुझे ढूंढने से मिल गया। इसकी जो ब्लोअर की बॉडी है, ये ब्लैक कलर के जो कवर हैं ब्लोअर के, इसके जो साइडों पे स्क्रू हैं वो नहीं लगे हुए। आप देख सकते हैं वीडियो में, मतलब इसमें 2-3 स्क्रू ही लगे हुए हैं। तो इसमें स्क्रू नहीं थे। जब एसी चलता था तो वाइब्रेशन की वजह से चलने रनिंग में वो बहुत ज़्यादा साउंड उससे क्रिएट हो रहा था। उस वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो उसका सलूशन या हल यही है कि हमने उसके जहाँ जहाँ स्क्रू चाहिए वहाँ पे हमने उसके स्क्रू लगाने। तो दोस्तों, अभी इसके मैं स्क्रू लगा रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैं अभी इसके स्क्रू लगा रहा हूँ जहाँ जहाँ स्क्रूओं की ज़रूरत है। अभी नए स्क्रू हम लगा रहे हैं। उसके बाद काफ़ी फ़र्क पड़ेगा साउंड में। पहले जो साउंड आ रहा था उस तरह फिर साउंड नहीं आएगा, अब साउंड कम हो जाएगा। अभी इसके जो है मैं स्क्रू लगा रहा हूँ, फिर आपको चला के दिखाता हूँ। तो अभी देखें, एसी में कुछ स्क्रू मैंने लगाए हैं। अभी वैसे चेक करने के लिए चला रहे हैं कि कुछ फ़र्क पड़ा नहीं पड़ा। आप देख सकते हैं बहुत फ़र्क पड़ा है एसी में। पहले बहुत ज़्यादा साउंड था, बहुत ज़्यादा शोर था। पहले तो बहुत नीचे तक साउंड आ रहा था। अभी जो है मैं ऊपर बिल्कुल एसी के पास खड़ा हूँ, साउंड में फ़र्क आया पर बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ। अभी सारे स्क्रू मैंने नहीं लगाए, अभी कुछ स्क्रू बाकी हैं। तो जो बाकी रह गए स्क्रू वो भी लगाते हैं। फिर उसके बाद एसी को जो है दोबारा चला के देखते हैं कि क्या फ़र्क पड़ता है। अभी आप देख सकते हैं कुछ जगहों पे जो है स्क्रू अभी मिस हैं, नहीं लगाए मैंने। अभी वो भी मैं लगा के जो है ना फिर इसको एक दफ़ा फिर ऑन करके चला के आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा। अभी ये सिर्फ चेक करने के लिए जो है हमने चलाया था। अभी मैंने स्क्रू लगा दिए हैं बाकी जगहों पे भी जो रह गए थे, देख सकते हैं आप। अभी दोबारा ऐसे ही चल रहा है। अभी देखें साउंड में काफ़ी फ़र्क पड़ गया है, आप सुन सकते हैं। वाइब्रेशन हो रही है पर साउंड कम है। अभी जो मेरा नीचे खड़ा है टेक्नीशियन, उससे मैंने पूछा, वो कह रहा है अब साउंड कम आ रहा है। अभी आप देख सकते हैं ऐसे ही चल रहा है। अभी मैं बिल्कुल नीचे उसी लोकेशन पे हूँ जहाँ पहले फर्स्ट में था वीडियो में। पहले कितना साउंड आ रहा था, बिल्कुल भी जो है साउंड नहीं आ रहा। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।